आज मैं गूंगा हो चुका। मैं मौलाना तारिक जमील नहीं बोल रहा, मैं एक गमज़दा बाप बोल रहा। जख्मी दिल, पारा पारा जिगर, फटा हुआ सीना, इस शक्ल सूरत का एक बाप है जो आपसे बात कर रहा है। नागवारियों को सहा, मुस्कुरा कर टाल दिया। आसिम जमील मुझे वो जख्म लगा के दिया। मैंने कभी ऐसा जख्म खाया नहीं। अपने बाप की वफात ने मुझे तोड़ा था, लेकिन औलाद माँ बाप का जुज़ होती है, उन्हें वो सदमा उतना नहीं होता जितना माँ बाप को होता है। वो भी बड़ा सदमा था, लेकिन अपने जिस्म से निकला हुआ हिस्सा जो कटा है और मेरे सामने मिट्टी में चला गया।